देख सकते हैं यहीं पे हम लोग काम कर रहे हैं प्लम्बिंग का। यही बिल्डिंग में आप लोग देख सकते हैं, इसी से आते जाते हैं। कितना धूप निकला हुआ है आप लोग देख सकते हैं। इधर देखिए ये बहुत लंबा लंबा बिल्डिंग दिख रहा है आप लोगों को। ये देखिए गजब का नज़ारा दिख रहा है आप लोगों को। देखिए ये देख सकते हैं, आप लोग देख सकते हैं। ये देखिए हम जा रहे हैं, अभी लंच करने के लिए जा रहे हैं। खाना खा करके फिर आएंगे, तो उसके बाद काम करेंगे। दिखाएंगे आप लोगों को कैसे सीपी फिटिंग लग रहा है। अभी प्लम्बिंग का काम करते हैं हम। चलिए ठीक है, नमस्कार, प्रणाम। वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए।